The amazing world of birds and animals. Birds and animals are amazing creatures with unique features. Here we bring to you some mind-blowing information on some of them. So the first is kiwi. Kiwi is the only bird in the world with external nostrils at the end of its long beak. कीवी एक लौती ऐसी बर्ड है जिसके नॉस्ट्रिल्स उसकी चोंच के एंड में होती हैं। नेक्स्ट इज कैमल हम्प। द कैमल हम्प स्टोर फैट which it use when food is not available. ऊंट की पीठ में फैट जमा होता है जिसका यूज वो तब करता है जब उसको खाना नहीं मिलता है। नेक्स्ट इज टीथ ऑफ द एलिफेंट। The teeth of the elephant get replaced 6 times on their own in their lifetime. हाथी के दांत उसके जीवन काल में 6 बार अपने आप बदल जाते हैं। Next is flamingo. A flamingo can eat only when its head is upside down. Flamingo तभी भोजन कर सकता है जब उसका से उल्टा हो। नेक्स्ट इज अमेरिकन वुडकॉक। अमेरिकन वुडकॉक इज द स्लोएस्ट फ्लाइंग बर्ड। अमेरिकन वुडकॉक सबसे धीमी गति से उड़ने वाला पक्षी है। सो द नेक्स्ट इज अ स्नेल कैन हाइबरनेट फॉर एज लॉन्ग एज 3 years. स्नेल 3 साल तक अपने आप को हाइबरनेट कर सकता है। Next is a group of owls is called a parliament. Owl के ग्रुप को पार्लियामेंट कहते हैं या फिर संसद कहते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। बाय बाय।